साला ओरिजिनल की एसी में बहान चोद ब्लोअर में साउंड आ रहा था। मादा चोद 1 घंटा चेक करने के बाद तैयो साउंड नहीं आया। अभी क्या किया साला, पूरा मशीन में खोल के नीचे रख दिया। अब बहान चोद क्या हो गया, साउंड में नहीं आ रहा है। अभी देखते हैं थोड़ा देर में कितना देर साउंड आता है नहीं आता है, बाद में मालूम पड़ेगा। अभी तो फिर देखने के बाद ही मालूम पड़ेगा। साला कस्टमर बोले लगाने के बाद बहान चोद साउंड आने लगा। चला अभी आके चेक करे तो साउंड भी नहीं आ रहा है। इस साला हो कहा रहा है बहान चोद, समझ में नहीं आ रहा है। साला कस्टमर की गलती है कि एसी की गलती है। अच्छा आज तो ठीक करिए के जाएंगे बहान चोद, चाहे जे हो जाए, चाहे कितनो देर लागे, चाहे ठीक हो या ना हो। आज तो साला मशीन उशीन सब खोल के ले जाना पड़ेगा। देखते हैं, आइए आप लोग भी देखिए। एसी के पूरा फ्लैप नीचे गिरा दिया हूँ, पीसी भी खोल दिया हूँ। हाँ, बाद में देखते हैं अभी क्या है नहीं है। अभी तक तो साउंड नहीं आ रहा है एकदम, अभी तक तो साउंड नहीं आया है। देखने के बाद अभी तो कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। एसी चालू है लेकिन ये साला ब्लोअर खोलने के बाद मालूम पड़ रहा है इस साला वो फिनिशिंग किया ही नहीं है। वो साला अंदर छोड़ दिया है ऐसे ही। ये चाकुला बहान चोद के।